doing the parts of the flower, that is the essential and the non-essential parts of the flower from this chapter morphology and the terms which were concerned with it. Now we are we have completed with the calyx and the corolla, that is the first two types of the non-essential whorls of the flower. Non-essential kyun kehte hain inko, kyunki ye direct reproduction act mein involved nahi hote, theek hai. So direct involved hone wale kaun se hain, do essential whorls kaun kaun se hain, ek hai androecium, dusra hai gynoecium, theek hai. So now we are on the third of this part of the flower, that is androecium, right? It is androecium, OECIUM. E डाल भी सकते हैं आप, नहीं भी डाल सकते हैं, दोनों तरीके से सही है. सो दिस इज एंड्रोशियम. एंड्रोशियम इज व्हाट? दैट इज द मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ अ फ्लावर, द मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ अ फ्लावर. एंड दिस मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ अ फ्लावर, दिस कंप्राइजेस ऑफ द टू मेजर यू कैन से पार्ट्स, दैट इज वन इज द इलोंगेटेड थिन स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर व्हिच इज कॉल्ड एज अ फिलामेंट. Okay, this androecium consists of one elongated part, that is a filament, and it also has the another lobed structures. Lobed means is tarah se lobes hain structure ke upar. The lobed structures, they are the anthers. Okay, this can have one lobe, this can have two lobes. Ye maine bilobed banaya hai, double lobe. Okay, so this part. Lobed structure जो है, that is called as an anther. Depending upon whether it is single lobed or two lobed, this can be having a one lobe structure, single lobe structure, or it may have two lobe structure. So depending upon this, they are further termed as monothecous or bithecous. एक lobe है तो monothecous है, दो lobes हैं तो bithecous है. ठीक है, एक लोब प्रेजेंट है तो मोनोथिकस है, दो लोब्स हैं तो ये बायथिकस है. क्लियर? दैट इज द केस ऑफ द एंथर. दिस होल यूनिट, वन सिंगल यूनिट ऑफ दिस इज कॉल्ड एज अ स्टेमन. व्हाट वी कॉल इट एज, दिस इज कॉल्ड एज अ स्टेमन. ठीक है, देयर इज सम टिश्यू दैट लाइज जस्ट एट द जॉइंट, जस्ट एट द पॉइंट ऑफ द जॉइंट यू कैन से. ठीक है, जहां एक एंथर, जैसे ये एंथर है और ये फिलामेंट उसके साथ जुड़ता है, तो जिस भी पॉइंट पे वो जुड़ा है, दैट इज द टिश्यू विच इज कॉल्ड एज अ कनेक्टिव टिश्यू. बट अदरवाइज टू मेजर पार्ट्स आर देयर, दैट इज अ फिलामेंट एंड द एंथर. द होल यूनिट इज कॉल्ड एज अ स्टेमन. क्लियर? दिस इज कॉल्ड एज अ स्टेमन. नाउ ईच लोब हैज टू पोलन सैक. हर लोब के अंदर दो पोलन सैक होती है और हर पोलन सैक के अंदर न्यूमरस ऑफ द पोलन ग्रेन्स होते हैं. तो हर लोब के अंदर इस तरह से दो पोलन सैक होंगी, एक लोब दो पोलन सैक, और एक पोलन सैक के अंदर न्यूमरस ऑफ द पोलन ग्रेन्स. ठीक है, नाउ यू नो दैट द पोलन ग्रेन्स दे कैरी द मेल गैमीट, है ना, मेल गैमीट होता है इनके अंदर और मेल गैमीट जो है वो आगे फर्टिलाइजेशन देगा. बट देयर आर सम ऑफ द स्टेमेंस दैट विच डू नॉट अंडरगो द प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन फॉर द, that is they are the sterile stamens. Okay, some of these are the, some of the flowers they also bear the sterile stamens. And what do we call these sterile stamens as? We call them as staminal or staminode. Okay, so the sterile stamens, they are called as staminode. Clear? Right. Now the stamens, they may be joined or fused or free, जैसे हमने किया था for the calyx and the corolla, है ना. For the free stamens, we use the term polyandrous. This is when the stamens are free, right? The free stamens, they are with the term, they are signified with the term polyandrous. Okay, and if it is fused. फ्यूज के लिए कंडीशंस हैं. अगर स्टेमेंस इसमें फ्यूज आते हैं, फ्यूज्ड स्टेमेंस होते हैं, तो वी यूज द टर्म एडल्फस. पर वो एडल्फस भी किस तरह से होती है, डिपेंडिंग अपॉन कि ये फ्यूजन के बाद कितने स्ट्रक्चर्स बनाता है, मतलब कितने बंडल्स बनाता है, कितने बंचेस बनाता है. सो दिस कैन बी मोनो एडल्फस, एडल्फस टर्म हम यूज करेंगे. इफ इट इज फ्यूज
फॉर्मिंग सिंगल बंडल. मोनो का मतलब क्या है? फॉर्मिंग अ सिंगल बंडल दैट इज मोनो एडल्फस. मोनो मीन्स सिंगल. ओके, द एग्जाम्पल ऑफ दिस इज चाइना रोज. इन चाइना रोज द स्टेमेंस दे ऑल फ्यूज फॉर्मिंग अ सिंगल यूनिट and that is called as, the condition is called as monoadelphous. If the stamens fuse forming two bundles, ठीक है, दो bundles अलग अलग बनाते हैं, then we call it as diadelphous. Di term signifies here two, ठीक है, di means two, diadelphous. And the example here is pea. Pea में अगर आप इसका flower देखें तो in pea we write as the androecium count as 9+1, ठीक है, हम 9+1 में लिखते हैं और 9 जो होते हैं वो ब्रैकेट लगा के 9 पे ब्रैकेट लगा देते हैं, दैट इज द 9 ऑफ दी स्टेमेंस दे आर फ्यूज्ड. 9 फ्यूज्ड होते हैं, एक अकेला अलग पड़ा होता है जो कि फ्यूज नहीं होता उस मंच में, और ये दो बंचेस बन गए, 9 का एक और एक का एक, ठीक है. सो दैट कंडीशन इज कॉल्ड एज अ डायएडल्फस कंडीशन, राइट. And if it is fused to form numerous of the bunches, that is more than two, then we use the term polyadelphous. What is the term used? It is polyadelphous. And the example for this is in the citrus members, in the citrus fruits, this has polyadelphous condition. Clear? So these are when the anthers, they are joined, they are fused, or they are united. Okay, adelphous condition and polyandrous condition. Okay, now there is also one more thing, that these units of the stamen, they may be fixed to some of the other part of the flower. For example, agar aapne kabhi petunia ka flower dekha hai, to petunia mein kya rehta hai? कि जो पेटल्स हैं, अगर आप उसका पेटल्स का पूरा कोरोला ट्यूब खोलते हो, वो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है. आई शो यू इन द कमिंग डेज, दैट इज इन प्रैक्टिकल्स, वी विल शो यू द फ्लावर. सो उसका अगर आप कोरोला में पूरा उसका ट्यूब को टेयर करते हो और उसका कोरोला ट्यूब खोलते हो, तो वहां आप देखोगे कि ये फिलामेंट जो है, अगर ये पेटल है, मेरा ये हैंड पेटल है, उसके साथ इस तरह से जुड़ा होता है एंथर, ठीक है, ऐसा जुड़ा हुआ है, नीचे से फ्यूज है, ठीक है. इफ द एंथर्स, इफ सॉरी द स्टेमेंस, नॉट द ओनली एंथर, if the stamen is fused with some other part of the flower, then we use another terms. ठीक है, तो फिर इसके लिए हम अलग terms use करते हैं. We use epipetalous condition when it is fused with petals. Epipetalous condition हम use करते हैं जब भी stamens petals के साथ fused होते हैं, ठीक है. और अगर ये tepals के साथ fused हो, tepals क्या होती हैं? कुछ एक फ्लावर्स ऐसे होते हैं जिनमें पेटल और सेपल में डिस्टिंग्विश नहीं होता, तो हम वहां पे उन यूनिट्स को बोलते हैं एज कैपल्स, एंड देयर वर्ल इज कॉल्ड एज कैरियन, ठीक है, जहां पे सेम कलर और सेम साइज के होंगे दोनों सेपल और पेटल, तो डिस्टिंग्विश नहीं कर पाओगे, वहां पे हम बोलेंगे टर्म टेपल, ठीक है, पेटल नहीं है ये, टेपल है उल्टा, TEPL, और टेपल्स के वर्ल को हम बोलते हैं पेरियन, ठीक है. तो अगर ये स्टेमेंस जो है टेपल्स के साथ जुड़े हों, टेपल्स के साथ, पेटल्स नहीं, टेपल्स के साथ जुड़े हों, तो हम इसके लिए टर्म यूज करते हैं एज एपिफिलस और एपिटेपलस, ठीक है. एपिफिलस इज अ प्रोमिनेंट टर्म, एपिफिलस, ओके. एपिपेटलस एग्जांपल इज दैट ऑफ ब्रिंजल, और यू कैन राइट द पिटूनिया व्हिच आई टोल्ड यू राइट नाउ, एंड एपिफिलस इज द लिली फ्लावर्स, ओके. This is brinjal and petunia, in which the stamens, they are joined to the petals. Okay. So this was the third part of the flower, that is androecium. Right? Have you written all this? Anybody who has left from completing these notes? Next is the fourth part of the flower, and that is gynoecium. Anji, so this is gynoecium, the fourth part. Now gynoecium is the female reproductive part of the flower. Okay, so the fourth part is that of gynoecium. Gynoecium, that is carpels. It consists of carpels. Gynoecium is the
फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ फ्लावर, राइट? द फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ द फ्लावर, दिस इज हैविंग द स्ट्रक्चर दैट इज द स्टिग्मा एज द एक्सपेंडेड पार्ट, दिस इज द एक्सपेंडेड एंड द स्टिकी एंड ऑफ अ फ्लावर, ठीक है? Then this has a narrow tube that is called as the style, and just beneath the style there is the ovary that which contains the ovules, and the ovules will be making up the seeds. Ovary will be making up the fruit, you know, after ripening. So this is the ovary after the style. This is the ovary. Okay. After this. After this, the ovary that has one common wall, that is called as the ovary wall. Within the ovary wall, there is the arrangement of special tissue, that is the placenta, which supports the ovules, that nourishes and supports the ovules. So this is a generalized diagram which I have made for the part of the female reproductive system. This is from the female reproductive system, and the labeling for this you can do. This is stigma, style, ovary, the three parts of the carpel. Next is the ovary wall and the ovules. Okay, so this whole makes up one unit, and what is this one unit called as? This one unit, this is called as a carpel, right? This is a carpel, or it is also called as pistil, carpel or pistil. Okay, having stigma, style and ovary, that is carpel or a pistil, right? Now, similarly, these will also be fused or free. The carpels will show the conditions, whether free or fused. If they are free, we call the condition as apocarpus. What is this condition called as? It is apocarpus. Right? And if it is fused, we call it as syncarpus. Apocarpus is a condition which is visible in the rose or in the lotus. Okay, examples you may write alongside. You also filter out the examples from your NCERT books, right? And if it is fused, then the example can be that of tomato plant. Tomatoes have the fused carpels. Okay? Clear? When these part, this special part, that is a gynoecium, it is present in a flower. We have drawn it in the lower classes also, in your 10th standard also, you have drawn the structure of a flower. We used to make it like over the thalamus, from thalamus ke upar banate, you know. So depending upon its position, okay, based upon the position of gynoecium with respect to the other floral whorls, write down, based upon position of gynoecium with respect to other floral whorls, there are three conditions which are applicable based upon this thing, that is gynoecium kahan pe hai with respect to the other floral whorls, yani other teen jo aapne padhe, calyx, corolla and androecium, unke concern mein ये कहाँ प्रेजेंट है, गाइनोशियम कैसा और कैसा कहाँ प्रेजेंट है, तो उसके बेस पे हमारे पास अब तीन कंडीशंस आती हैं। अगर तो गाइनोशियम अबव ऑल है, जैसे ये थैलेमस है, ठीक है, रिसेप्टिकल या थैलेमस है, यहाँ पे प्रेजेंट है गाइनोशियम, दिस इज अ यू कैन से ओवरी एंड द स्टिग्मा एंड द स्टाइल लाइक दिस, है ना, एंड ऑल द फ्लोरल वर्ल्स, अदर फ्लोरल वर्ल्स, दे अराइज जस्ट फ्रॉम बीनीथ इट, मतलब उसका लेवल जो है वो अलग है, नीचे है इनसे। जैसे ये क्या है, एंथर्स, ठीक है, लेट्स से दीज आर द एंथर्स, आई एम जस्ट मेकिंग अप द रफ स्केच फॉर यू टू अंडरस्टैंड,
देन देयर इज अ पेटल्स, पेटल्स इस तरह से अराइज कर रहे हैं, वो भी इससे नीचे अराइज कर रहे हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जो सेपल्स हैं वो भी इससे नीचे अराइज कर रहे हैं, ये सेपल्स इसके नीचे हैं। सो ऑल द थ्री थिंग्स, वन टू एंड द थ्री, तीनों का लेवल जो है वो गाइनोशियम के लेवल से नीचे है, गाइनोशियम सबसे ऊपर। तो अंडर सच कंडीशंस दिस टाइप ऑफ द फ्लावर के लिए हम टर्म यूज करेंगे हाइपोगाइनस। व्हाट इज दैट टर्म यूज? इट इज हाइपोगाइनस। व्हेन द गाइनोशियम रिसीव्स द टॉप मोस्ट पोजिशन, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू द अदर फ्लोरल बल्ब्स, इट रिसीव्स द टॉप मोस्ट पोजिशन। एंड द एग्जाम्पल्स हियर आर दैट ऑफ चाइना रोज एंड मस्टर्ड प्लांट, ठीक है। इन दोनों में आपको दिखेगा दैट द गाइनोशियम एग्जिबिट्स द टॉप पोजिशन विद रिस्पेक्ट टू द अदर फ्लोरल बल्ब्स, ठीक है। सो दिस इज द फर्स्ट कंडीशन, हाइपोगाइनस। नाउ इफ ऑल द फोर बल्ब्स दे हैव द सेम पोजिशन, मतलब उनके ऊपर सेम पोजिशन है, सेम पोजिशन मतलब सारे के सारे एक ही लेवल पे हैं अप्रोक्सीमेट। जैसे ये गाइनोशियम है लेट्स से, ठीक है, दिस इज द गाइनोशियम, एंड देन यहीं से उसके साथ के ही लेवल से एंथर शुरू हो रहा है, उसी के साथ के लेवल से ये पेटल्स शुरू हो रही हैं, और वहीं से ही उसके साथ ही सेपल शुरू हो रहे हैं। अब अगर आप चारों की लाइंस बना के देखेंगे सो इट इज अप्रोक्सीमेटली द सेम, पेटल्स के लिए भी वही लेवल है, एंथर्स के लिए भी वही लेवल है, और गाइनोशियम का भी वही लेवल है ना। सो इफ इट इज एग्जिबिटिंग एट द सेम लेवल, चारों चीज गाइनोशियम विद रिस्पेक्ट टू द अदर फ्लोरोबल्ब्स सेम लेवल पे है, देन वी यूज द टर्म एज पेरीगाइनस। व्हाट इज द टर्म यूज्ड? इट इज पेरीगाइनस, पेरी पी ई आर आई, पेरीगाइनस, ओके, व्हेन दे आर एट द सेम लेवल। एंड द एग्जाम्पल्स आर प्लम एंड पीच, प्लम और पीच पेरीगाइनस होते हैं इन द अरेंजमेंट ऑफ देयर फ्लोरल बल्ब्स। नाउ नेक्स्ट इज ऑपोजिट टू दिस, दैट इज हाइपोगाइनस में क्या था, ओवरी सबसे ऊपर का पोजीशन ले रहा था, तो ओवरी वाला जो पार्ट है कार्पल, इस कंडीशन में हम ओवरी को सुपीरियर ओवरी बोलते हैं, ठीक है। ओवरी, ऐसा ओवरी को हम क्या बोलेंगे, दैट इज कॉल्ड एज सुपीरियर ओवरी। पेरीगाइनस में वी कॉल द ओवरी एज हाफ इंफीरियर, ठीक है, हाफ इंफीरियर ओवरी, हाफ इंफीरियर, फाइन। इट इज सुपीरियर ओवरी इन हाइपोगाइनस, इट इज हाफ इंफीरियर इन पेरीगाइनस। एंड लास्टली देयर इज द कंडीशन इन गुआवास जो होती है, दैट इज द कंडीशन ऑफ एपीगाइनस, एपीगाइनस कंडीशन, जहां पे अब ये फ्लोरल वर्ल्ड जो है इसमें ओवरी जो है वो सबसे लोएस्ट जगह लेगी, ठीक है। सो लेट्स से इसका रिसेप्टिकल जो है वो कुछ इस तरह से बन गया है, और वो कप शेप स्ट्रक्चर बन गया, जिसकी वजह से ओवरी जो है वो सबसे अंदर हो गई, सबसे नीचे लेवल पे हो गई, ये रही ओवरी, ओवरी यहाँ पे है ना, अंदर है इसमें, और ये सारे क्या है, दिस इज द स्टिग्मा एंड द स्टाइल पार्ट्स, और बाकी के पार्ट्स क्या है, एंथर हो गया, एंथर कहाँ से राइज हो रहा है, ये रहा फ्रॉम द अपर यू कैन से साइड, ये एंथर है, ऊपर से राइज हो रहा है। Then there are petals, ये इस तरह से petals हैं, ठीक है, वो भी ऊपर हैं, sepals हैं, वो भी ऊपर हैं, यहाँ पे लगे। तो देखो ओवरी का लेवल क्या है, सबसे नीचे है ना, दिख रहा है, समझ आ रहा है डायग्राम से। सो दिस इज ओवरी दैट एग्जिबिट्स द लोएस्ट पोजिशन। वेन द ओवरी और दिस कार्पल वाला जो पार्ट है, तो ये सबसे लोएस्ट पोजिशन पे होता है विद रिस्पेक्ट टू द अदर्स, देन वी कॉल द कंडीशन एज एपीगाइनस। What is the term used for this? This is epigynous. This is a very important question. The three terms are very important. Okay. Epigynous and this epigynous condition is seen in the case of the guava plants. Also the ovary, we call it as an inferior ovary. Inferior ovary. Example here is that of guava and cucumber, guava, cucumber, etc. Okay, so these are the conditions of the all four whorls
वन थिंग मोर अबाउट दिस ओरिगैनो नोशियम की प्रेजेंटेशन इज लेस. हाँ जी, नेक्स्ट इज अबाउट प्रेजेंटेशन. प्रेजेंटेशन मीन्स द अरेंजमेंट. एनी क्वेश्चन टिल नाउ? इफ यू हैव द टर्म्स यूज विच आर फॉर गाइनोशियम एज वेल एज एंड्रोशियम. एनी क्वेरी, एनीथिंग विच इज कंफ्यूजिंग? ओके, सो द नेक्स्ट इज आफ्टर दिस फ्रॉम विद रिस्पेक्ट टू द गाइनोशियम ओनली, दैट इज द अरेंजमेंट ऑफ द ओव्यूल्स विद इन द ओवरी. ये ओवरी के अंदर ओव्यूल्स किस तरह से अरेंज है, इसके भी एक हमारे पास टर्म यूज होती है, एंड वी यूज दैट टर्म एज प्लेजेंटेशन. व्हाट इज दैट? इट इज प्लेजेंटेशन व्हेन वी से द अरेंजमेंट ऑफ द प्लेजेंटा विद इन द ओवरीज दैट विच कैरीज द ओव्यूल्स. प्लेजेंटा के ऊपर हमेशा ओव्यूल्स होंगे, ये जहां अटैच हुए हैं वहां पे प्लेजेंटा टिश्यू प्रेजेंट है. ठीक है, सो बेस्ड अपॉन दैट वी हैव द अनदर कंडीशंस एंड दैट इज कॉल्ड एज प्लेजेंटेशन. सो राइट डाउन नेक्स्ट, दैट इज प्लेजेंटेशन. नेक्स्ट हेडिंग इज प्लेजेंटेशन. प्लेजेंटेशन, डिफाइन प्लेजेंटेशन फर्स्ट ऑफ ऑल, दैट इज द अरेंजमेंट ऑफ द प्लेजेंटा टिश्यू, दैट इज अरेंजमेंट ऑफ अ कुशनी टिश्यू कॉल्ड एज प्लेजेंटा विद इन द ओवरी विद रिस्पेक्ट टू द ओवरी वॉल्स. विद रिस्पेक्ट टू द ओवरी वॉल्स, हाउ इज दिस अरेंज्ड? प्लेजेंटा, प्लेजेंटा नरिशेज द ओव्यूल्स, डेवलपिंग ओव्यूल्स को ये नरिश करता है. ठीक है, सो दैट इज प्लेजेंटेशन. सो फॉर प्लेजेंटेशन वी हैव नंबर वन अ वेरी सिंपल प्लेजेंटेशन टाइप दैट इज मार्जिनल एंड वेरी इजी टू बी ऑब्जर्व्ड इन द पी प्लांट. पी इज एन एग्जाम्पल ऑफ द मार्जिनल प्लेजेंटेशन. हाउ दिस मार्जिनल प्लेजेंटेशन इज देयर इन द पी प्लांट? पी इज व्हाट यू ईट. इन दैट अगर आप इसका ओवरी देखें और बाद में इसका ओवरी का ही फ्रूट बन जाना है ना, सो ओवरी में प्लस उसके फ्रूट में भी आपने देखा होगा, लेकिन से दिस इज द पी प्लांट है ना, तो ये इसका ओवरी है, ओवरी वॉल है. इसके एक साइड पे, सारा एक साइड पे जो प्लेजेंटा टिश्यू है वो सिर्फ एक ही मार्जिन पे अवेलेबल होगा. ये लाइन छोटी छोटी नजर आ रही है आपको, दैट रिप्रेजेंट्स द टिश्यू, दैट इज द प्लेजेंटा टिश्यू. And over this placenta tissue will be arranged the ovules. क्योंकि हम यहाँ ओवरी की बात कर रहे हैं तो ovule और ovary की बात करेंगे, fruit and seed भी नहीं. ठीक है, तो ये जो हम peas खाते हैं rounded structures के होते हैं, they are all arranged over this placenta tissue and that is the ovules are arranged along one margin of the ovary. So this is what? This is the marginal presentation. Clear? Your time is over. I will not be possibly completing these all five. We'll do it next on Monday. Okay? And continue further with the flower and its structure. Okay? Any questions till then if you have?